हेलो व्यूअर्स, ये आज डीडास नर्सरी वेस्ट बंगाल से मैंने कुछ प्लांट मंगाए हैं जिनको अभी आप लोगों के सामने मैं अनबॉक्सिंग करूँगा। फर्स्ट टाइम मैंने डीडास नर्सरी से प्लांट मंगाए हैं। इनके बारे में काफ़ी सुन रखा था, ये काफ़ी अच्छे प्लांट भेजते हैं, लेकिन मैंने भी फर्स्ट टाइम इनसे प्लांट मंगाए हैं। वैसे तो वेस्ट बंगाल में काफ़ी नर्सरी हैं, लेकिन ये काफ़ी फेमस हैं और प्लांट भी काफ़ी अच्छे भेजते हैं। इनकी पैकिंग वगैरह भी काफ़ी सिक्योर रहती है, ऐसा बताया जाता है। तो मैंने भी कुछ प्लांट के ऑर्डर किए थे, 1-2 प्लांट, जो मुझे आज ही ये पार्सल रिसीव हुआ है डिलीवरी कुरियर के माध्यम से। ये पार्सल वेस्ट बंगाल से निकला था, डिस्पैच हुआ था 1 जून को और आज 4 जून